अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम बुशरा अली विद इजी इंग्लिश। और आज हम सीखेंगे अल्फ़ाबेट लेटर के। एक फर्स्ट 3 लाइन में स्ट्रेट लाइन लगाएंगे, फिर कुछ फासले से रखकर फर्स्ट लाइन से सेकंड लाइन तक हम एक तिरछी लाइन लगा के पहली लाइन तक आएंगे ऐसे। इसके बाद नीचे थर्ड लाइन तक एक और लाइन लगाएंगे। तो ये हुआ हमारा कैपिटल लेटर खे। खे फर्स्ट स्ट्रेट लाइन लगाई, एक तिरछी लाइन लगाई और फिर एक नीचे भी एक तिरछी लाइन लगाएंगे और फिर नीचे भी एक तिरछी लाइन लगाकर के की शक्ल कंप्लीट कर देंगे। अब स्मॉल लेटर्स में देखते हैं। फर्स्ट 3 लाइंस में हम एक स्ट्रेट लाइन लगाएंगे, उसके बाद फर्स्ट लाइन को छोड़ देंगे। मेन डिफरेंस दोनों कैपिटल लेटर और स्मॉल में है लाइंस का। सेंटर की दूसरी लाइन से शुरू होंगे, एक तिरछी लाइन लगाएंगे और फिर थर्ड लाइन के बॉटम में तिरछी लाइन लगाएंगे और इस तरह हमारा स्मॉल लेटर में के। देखते हैं कि इंग्लिश अल्फाबेट लेटर हमारा स्मॉल लेटर के साथ कौन कौन से वर्ड बनते हैं। ख कैटल, ख kangaroo, ख kitten। मजीद कुछ वर्ड्स देखते हैं। kill, king, kite, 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 kid, kid, kick। अब यहां पर देखें, जब सी के साथ के आ जाए तो उस आवाज में हल्का सा दबाव आएगा। सी साउंड करता है ख और के साउंड करता है ख। अब इन दोनों को मिलाएं तो साउंड बनेगी ख, ख। एक दबाव के साथ आवाज आएगी, जैसे कि हम उर्दू और अरबी जुबान में तशदीद का इस्तेमाल करके आवाज पैदा करते हैं। अव्वल, अव्वल वाव, जैसे वाव की आवाज पर तशदीद का इस्तेमाल हो रहा है, इसी तरह सी और के का इस्तेमाल हम तशदीद की तरह आवाज निकालने के लिए करते हैं। किक, क्लॉक, क्लॉक। तो यहाँ पे देखें, आप गौर करेंगे कि सी और के मिलके एक दबाव वाली आवाज पैदा करते हैं। लाइक एंड शेयर आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। अल्लाह हाफिज।